NGK का जो रेडियम जेन्युइन प्लग होगा ना, असल की ये निशानी है कि देखो ये खाना कितना हुआ इतना अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई? ठीक हो? माधव भाई लेट के लिए नहीं कोई मसला नहीं है, टाइम बहुत ज़्यादा हो गया, 213 बज गए। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है, आपका भाई भी बिल्कुल ठीक है। अली भाई क्यों आप कॉपीराइट दिलवाना चाहते हो? उसकी आवाज़ कम कर लिया करो जब व्लॉग बन रहा हो। तो व्लॉग को करते हैं शुरू अली भाई के साथ। ये भाई एक्स्ट्रा वाला रैंप जो है ना लोगों ने बढ़ाया होता है, वो कुछ नहीं जिनको एक्स्ट्रा चीज़ों की ज़रूरत होती है ना, समझ रहे हो यार। थोड़ा सा गाड़ी का काम करवाने वाला। अली भाई क्या करवाना है गाड़ी का? उसके टायर दिलवाने हैं यार, साथ में ब्रेक्स का काम करवाना है। ठीक है। एनजीके के जेन्युइन प्लग लेके हैं, रेडियम बोर्ड डलवाने हैं, चेक वो सेंसर लेके हैं, वो भी पीछे पड़ा हुआ है। अच्छा। मतलब कि आज जो है वो गाड़ी का ऑपरेट होना मुकम्मल सर्जरी है। और ये गाड़ी की तरह मिरर ब्लैक करने हैं, उसका भी पेपर पड़ा हुआ है जर्मन का। 3 महीने के लिए जा रहे हैं हम। सबसे पहले अली भाई किधर जाना? हमने टाइटल वाले। हाँ जी, आपने बताया। सबसे पहले हम लोग टाइटल वाले जा रहे हैं। आपको आज एक मजे की चीज़ दिखाता हूँ, भी मैंने देखी है तो मेरे देर में आ गई है। ये अली भाई कभी भी जूता पहन के गाड़ी नहीं चलाते। अली भाई 2000 के पेट्रोल से बड़े ज्यादा पॉइंट नहीं हो गए? मेरे भाई ने पूछ पाया भी है कि 200 अली भाई को टायर पसंद आ गए। योकोहामा के टायर अली भाई को पसंद आए, वही हम लोग डलवाने लगे। तो अभी जरा अली भाई चेक करवा रहे हैं, चेंज कहता क्रॉस भी करवाने हैं टायर, वो करवा लेने चाहिए कुछ टाइम के बाद। ये चेक करें बाहर निकाल है। अली भाई स्टपनी करवाने लगे कुछ? अच्छा स्टपनी लगी हुई है। ठीक है। मैंने उस साइड पे मैं गया नहीं ना, मैंने इसलिए देखा नहीं यार। वो टायर चढ़ाने लगा ना, तो वो बैलेंसिंग के लिए जब घुमाएगा उसको चेक कर लेंगे जाल वगैरह तो नहीं खुला हुआ। हाँ, ये टायर को चेक करने की ट्रिक। टायर किधर है? नहीं वो भी लेके ही नहीं आया अली भाई, पूछ रहे थे ना उनसे। पता नहीं किधर लेके चला गया टायर। साढ़े टायर को बाच गई है। लड़के मिल गए हैं जी, जो हमारे टायर लेके जा रहे हैं। 2 एक टायर हो गया है, वो दूसरा अली भाई साथ का काम सीख रहे हैं। ये टायर है, बैलेंसिंग वगैरह करवा के आ गए। ये इसकी जगह पे स्टपनी पहले लगी हुई थी। ये टायर हो रहा है चेंज। गाड़ी के टायर कैसे जाएंगे, अली साहब भी निगरानी कर रहे हैं पूरी। थोड़े काम करवा रहे थे, माशाल्लाह आई है। चीफ ही याद आ गया। बहुत खूबसूरत गाड़ी है माशाल्लाह जिसकी भी है। अपनी चीफ भी तो है ना फिर। तो जी टायर शायर हम लोगों ने डलवा लिया। अली भाई किधर जा रहे हैं हम जा रहे हैं मैकेनिक के पास। इसकी जगह ब्रेक्स का काम करवा रहे हैं, लेदर डिस्प्ले डलनी है, सेंसर नहीं डलना है, प्लग्स ब्रांड न्यू। अच्छा, इनमें से सामान कौन कौन सा ले आया है? सामान में सारा नहीं है। उधर जा रहे हैं कनाल रोड पे, वहाँ पे एक हमारे भाई हैं बड़े प्यारे, ये अली भाई के वो बड़े करीबी हैं, उन्हीं से काम करवाते हैं। देखी उसने नहीं रुकना। वो देखना कैसे जा ही रहा है भाई। वो ना शरीर बाजी हुए ध्यान वेग है सीधा आ रही। नहीं रुका तो अल्लाह माफ करे। ये बस ड्राइवरों के भाई बरसर कोई नहीं आ सकता। अली भाई ये जो गंदी किस्म के ड्राइव करते हैं निचली लाइन में, ऊपर वाली लाइन में, कभी इधर से इस तरह कभी इधर से इस तरह, उनके मतलब आप कोई अपनी राय देना पसंद करोगे? भाई उनके मतलब हम क्या राय दें, उनकी अपनी बाप की रोड है। हमें कोई डिपर दे हम साइड पे हो जाते हैं, हमको कोई डिपर दे वो बिल्कुल आगे रोक लेते हैं, वो आगे तेज कर देते हैं, रोक भी लेते हैं। ये देखो मैं डिपर दे रहा हूँ, उसने बाजू बाहर निकाल दी, उसको डिपर दिया, वो आगे से हाथ बाहर निकाल के ला रहा है। क्या बात है। वैसे आगे पीछे बहुत ज्यादा रश होता है। आज तो रोड जो है वो सुनसान है। आज हमारे लिए खाली करवाया कमिश्नर साहब ने। वो मिर्जा साहब आ रहे हैं ना, मिर्जा साहब ये प्रियस वाला के घर है। देखना सीधा हो गई, इंसान का बच्चा बन गई नाल ही।
हम लोग आए हैं तो भाई ने हमारे लिए स्पेशल ये कह रहे हैं आपको चीज़ ट्राई कराता हूँ। ये चॉकलेट वाला पान देखने में इतना मज़े का लग रहा है, खा के चेक करते हैं ज़रा। अली भाई ये खाना कितना हुआ इतना? गाड़ी की ब्रेक्स का काम होना था, ये ज़रा चेक करेंगे। अली भाई की गल ब्रेकें खत्म हो गई खत्म, शुक्र कर नफल बढ़। अली भाई करवा रहे थे गाड़ी का काम, तो मैंने अभी ना एक चीज़ देखी है, तो उसके बाद मैं हो गया हूँ परेशान। अली भाई ये ज़रा ये इसकी क्या स्टोरी है मुझे बताना, देख के तो वैसे ही मैं एक दफ़ा हिल गया हूँ। एनजी के जेन्युइन प्लग है, रेडियम प्लग ले आया, सारे रेडियम प्लग ले आया गाड़ी के लिए। जेन्युइन भाई पकड़ लिया ने, इतनी महंगी शायद मैं डिगन देना भला। इसकी टिप देख, ये मेरे हिसाब से ये एक प्लग जो है ये 8-9 हज़ार का है। अली भाई इस तरह ही है, कितने के लिए हैं? ये भाई सारी बातें नहीं बताते। चलो जो मैंने आपको वैसे बता दिया ना, ये वो सच ही है। अच्छा मैं आप लोगों के साथ एक चीज़ शेयर करता हूँ। NGK का जो रेडियम जेन्युइन प्लग होगा ना, उसकी हमेशा निशानी लोग मार्केट में सारे ही बेच रहे हैं बैठे कि यार ये जेन्युइन है। असल की ये निशानी है कि इसका ये जो NGK IR मतलब रेडियम, ये जो लिखा होगा हमेशा ब्लू में होगा, और जो कॉपी होगी ना अली भाई वो दूसरा लेके आना ज़रा। ये पहले वाला भी हमें जेन्युइन कह के एक बंदे ने दिया था, इसके ऊपर देखिए राइटिंग किस कलर की है, ये ब्लैक है और इस तरह करके कुछ लिखा हुआ है। जो जेन्युइन होगा हमेशा उसके ऊपर ये ब्लू कलर की राइटिंग होगी इस तरह। गाड़ी का काम होगा। ओए ये कौन सी गाड़ी है? ये भी ये गाड़ी लेनी चाहिए यार, कितना फ्यूल महंगा हो गया, रिमोट कंट्रोल। हम लोग गए उधर, अपना गाड़ी वहीं पे खड़ी हुई है, हम लोग इधर आ गए थे। अली इस गाड़ी की लुक मुझे बड़ी पसंद है यार, चेरी बहुत खूबसूरत लुक है। हम लोग आए हैं एक ज़रूरी काम के लिए, खाड़ी पे जाना था, लेकिन यहाँ पे खाड़ी है ही नहीं। उधर से एग्जिट है, यहाँ पे खाड़ी है ही नहीं, तो अब दोबारा आप जा रहे हैं लाइलपुर गैलरिया वाली साइड पे। हम लोग आए हैं गैलरिया, यहाँ पे आके यकीन करें आज पहली दफ़ा ये फील आई है कि क्यों औरतों को वाकई क्यों इतना टाइम लगता है शॉपिंग करने में। वैरायटी इतनी ज़्यादा है। हम लोग आए एक माशाल्लाह, अल्लाह पाक अली भाई को सलामत रखे, इनकी वाइफ को सलामत रखे, अल्लाह इनका प्यार कायम रखे, इनको खुशियाँ दिखाए। कि इनकी माशाल्लाह एक इवेंट है, उसकी वजह से गिफ्ट लेना है इन्होंने अपनी वाइफ के लिए, तो उम्मीद है कि उनको पसंद आए। हम लोग फिर रहे हैं यहाँ पे, एक सूट वगैरह लेने के लिए आए हैं और साथ कुछ कोई चीज़ें जो भी लेनी होगी। और यकीन करें कि आज फील आ रही है कि वैरायटी इतनी ज़्यादा है कि हम लोग भी जो है वो चॉइस नहीं कर पा रहे, तो औरतों की तो फिर हमारे से ज़्यादा यूनिक होती है। बाकी देखते हैं क्या फ़ाइनल होता है। आज तो शॉपिंग करने के बाद मैं आ चुका हूँ घर। सीन ये था कि मुझे एक दावत पे जाना था, जिसकी वजह से मैंने अली को कहा कि अली भाई आप जो है वो गाड़ी का बाकी काम करवा रहे हो, तो बीच में अली मुझे छोड़ गया। तो मैंने सोचा कि यार व्लॉग एंड करने से पहले मैं आपको एक नसीहत कर देता हूँ। तो मैंने सोचा कि व्लॉग एंड करने से पहले आपको एक नसीहत कर देता हूँ कि यार हम लोग टायर लेने के लिए गए हैं, तो उन्होंने हमें ये बात कही कि यार हमने टायर्स का मतलब जो डेट वगैरह ऊपर लिखी होती है उनका क्या हिसाब है। तो उन्होंने हमें कहा कि यार हमारे सामने एक दुकान है, 30 रुपये वो लेता है, ओनली 30 रुपीज़। आपका दिल करे आप 2025 की डेट लिखवा लो, आपका दिल करे आप 2024 मतलब जो आने वाले साल है आप उनकी भी डेट उनके ऊपर लिखवा सकते हो। मतलब कि ये चीज़ें इस तरह की होती हैं, तो बी अवेयर। आप लोग अपने किसी ट्रस्ट वाले बंदे से टायर लें। टायर ऐसी चीज़ है जिनके ऊपर बिल्कुल रिस्क नहीं लिया जा सकता। बाकी गाड़ी का काम शाम तो वो चलता रहता है, लेकिन टायर जो है मैं ये बात कहता हूँ कि यार गाड़ी का रेडिएटर, गाड़ी के टायर, इन दो चीज़ों पे बिल्कुल कंप्रोमाइज़ ना करें, इनका कोई अल्टरनेट नहीं होता। तो ये बाकी सारी चीज़ें जो है वो बंदा बर्दाश्त कर लेता है। गाड़ी का रेडिएटर ठीक ना हो तो गाड़ी जो है वो बिल्कुल आप खजल ही हो रहे होते हो रास्ते में, और टायर ना हो तो गाड़ी तो चलती ही नहीं है। वैसे तो एक क्लच की तार भी ना हो तो गाड़ी नहीं चलती, लेकिन ये दो मेन ऑब्जेक्ट मैं इन चीज़ों का बहुत, ये दो चीज़ों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता हूँ। बाकी यहाँ पे करते हैं अपनी वीडियो का एंड। बड़ा मज़ा आया अली भाई के साथ काम कराने का, थोड़ा सा काम बाकी करवाने वाला था, तो मुझे बीच में फ़ोन आ गया जिसकी वजह से मुझे जाना पड़ा। मैंने अली को कहा अली भाई आप मुझे घर छोड़ दो और आप बाकी काम आप खुद करवा लो। अली भाई मुझे छोड़ गए घर। यहाँ पे करते हैं अपनी वीडियो का एंड। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इंस्टाग्राम पे भाई को फॉलो भी कर लें। थैंक यू सो मच फॉर योर सपोर्ट। अच्छे अच्छे कमेंट्स करें भाई को। यार सब्सक्राइब बटन दबा दिया करो, हर वीडियो में कहता हूँ यार
वीडियो में कहता भी हूँ, साथ पूरी वीडियो में नीचे इतना सा चल रहा होता है, वो भी देख के नहीं आप लोग करते। मजाक कर रहा हूँ, सब्सक्राइब कर दे, आपकी मेहरबानी है। तो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। भाई को इजाज़त दें, कल मिलते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।